बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज मैं आपके सामने एक नई रेमेडी के साथ। तो ये सर्दियों का सीज़न जा रहा है, तो आजकल लोगों को नज़ला ज़ुकाम और ये गले में जो पेन है ये बहुत ज़्यादा मसला बन रहा है। उसके लिए मैं एक बेहतरीन कहवा बताऊंगी आपको, जब आप पियेंगे तो इंशाल्लाह आप बहुत रिलैक्स फील करेंगे। बहुत ये मुफीद है हमारी बॉडी के लिए। आप एक बार ट्राई करिएगा, ये कहवा ज़रूर बना के पिए रात को सोने से पहले, चाहे आप खाने के बाद ले लें या रात को सोने से पहले ले लें। इंशाल्लाह आप खुद महसूस करेंगे ये कितना ज़बरदस्त कहवा है। ये आपको बहुत बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा देने वाला है। मैं आपको बताती हूँ ये बनाना कैसे है। तो चलिए चलती हूँ फ्राई पैन की तरफ। चूल्हा ऑन करती हूँ। हमने इसमें 2 कप पानी लेने हैं। देखिए 2 कप पानी के मैंने ले लिए हैं। इसको अच्छी तरह से, जब तक इसमें अच्छी तरह से बॉयल नहीं आ जाता तब तक हम इसे थोड़ा सा पका लेंगे। पानी को ही थोड़ा सा उबाल लेते हैं। ये मैंने 2 स्टिक यूज करनी है दालचीनी की। ये देखें, ये आपने थोड़ी सी डाल लेनी है। ये तो बहुत जबरदस्त काम देगी हमें जब फ्लू हो जाता है, खांसी हो जाती है। ये स्पेशली बच्चों के लिए भी बहुत जबरदस्त है। आप उन्हें फीडर में दें, ग्लास में दें बच्चों को। ये दिन में 1 बार पी लें, चाहे 2 बार पिए, ये बहुत जबरदस्त है। ये जुकाम खांसी में बहुत फायदा देने वाला है। और अब इसमें मैं ये सब्ज कहवा है वो इसमें डाल दूंगी 1 स्पून। ये देखें, एंड ये 1/2 टीस्पून और डाल दूंगी ताकि हमारा कहवा बहुत अच्छे से रेडी हो। ये चेक करें, ये हमारा कहवा बन रहा है, पानी में उबाल आ चुका है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब इसी स्टेज पे मैं ये 1 चम्मच सौंफ भी डाल दूंगी। ये उन लोगों के लिए है जिनको थोड़ा फैट भी है, स्पेशली लेडीज के लिए, और ये जिनको खुश खांसी है उसके लिए ये बहुत मुफीद है। ये 1 स्पून मैंने डाल दिया है। आप चाहें तो ये कहवा जब अच्छी तरह से इसको, ये जो ऊपर आ रहा है इसका कहवा, जो उसके पत्ते हैं उसे जब छान लें, अलग कर लें, तभी चीनी इसमें डाल सकते हैं। तो चाहे आप इसे इसमें भी पका सकते हैं चीनी को। मैं इसमें ही डाल के पकाऊंगी। ये मैंने 1 स्पून चीनी का लिया है और मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूंगी। मैं ये नमक ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा, ये टेस्ट के लिए है, ताकि जब आप पिए तो बहुत मजा आए आपको। इंशाल्लाह ये बहुत अच्छा बनने वाला है। ये हमारी बॉडी में जितने भी कोलेस्ट्रॉल है या हमें बलगम का मसला है, स्पेशली बच्चों में, बड़ों में, सर्दियों में ये बड़े मसाइल बनते हैं हमारे लिए। तो आप ये वाला कहवा पिएंगे इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा होगा। ये अपने बच्चों को, बड़ों को, सबको पिलाना है, खुद भी पिए और कमेंट में जरूर बताना है कि ये कहवा कैसा लगा आपको। चेक करें, हमारा कहवा बन चुका है। अब मैं चूल्हा बंद कर दूंगी और इसे छान लेते हैं। मैंने 2 गिलास पानी डाले थे जो पककर 1 कप रह चुका था। और अब जो मैं इसमें आधा जो लेमन है वो ऐड कर दूंगी। ये उन लोगों के लिए जिनको पेट का भी मसला है, जिनका पेट खराब हो जाए, अगर आप चाहें डाल लें, और ये टेस्ट के हिसाब से, लेकिन अगर डाल लेंगे तो बहुत बेस्ट है। ये देखिए, मैं थोड़ा सा लेमन इसमें निचोड़ दूंगी। जिनका गला खराब है वो ना डालें, ये पेट के लिए बहुत जबरदस्त है। चेक करें, ये देखिए हमारा कहवा बनकर रेडी हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आपको बहुत पसंद आएगा। ट्राई करिएगा, लाइक शेयर कमेंट करना भूलिएगा नहीं। अगली रेमेडी के साथ मिलूंगी, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।